યુપીએન યુનિવર્સિટી ઓફ સસ્ટેનેબલ ટેકનોલોજીએ 19 એપ્રિલના રોજ તેના ત્રીજો ભવ્ય વાર્ષિક ઉત્સવ રેવા ફેસ્ટ 2024 યોજવામાં આવ્યો હતો અંકલેશ્વર જીમખાના ખાતે યોજવામાં આવેલ રેવા ફેસ્ટ 2024 માં યુનિવર્સિટીના વિદ્યાર્થીઓ તથા અધ્યાપક દ્વારા ઇનોવેશન અને ક્રિએટિવિટીને લગતા કાર્યક્રમો રજૂ કરવામાં આવ્યા હતા આ વાર્ષિક ઉત્સવ સમારોહમાં મુખ્ય અતિથિ તરીકે નિવૃત્ત આઈએએસ અધિકારી અરવિંદ અગ્રવાલ તેમજ જીઆરપી લિમિટેડના એમડી રાજેન્દ્ર ગાંધી રોટરી ડિસ્ટ્રિક્ટ ગવર્નર નિહિર દવે અશોક પંજવાણી પ્રમુખ યુપીએલ યુનિવર્સિટી ટ્રસ્ટી ભૂપેન્દ્ર દલવાડી અને કિશોર સુરતી પ્રોવેસ્ટ પ્રોફેસર શ્રીકાંત વાઘ મેનેજમેન્ટ કમિટી પ્રતિષ્ઠિત સભ્યો પ્રોવેસ્ટ રજિસ્ટ્રાર ડિન્સ યુનિવર્સિટીના પદાધિકારીઓ અધ્યાપકગણ કર્મચારીગણ વિદ્યાર્થીઓ અને વિવિધ ઉદ્યોગના પ્રતિનિધિઓ પણ હાજર રહ્યા હતા આ કાર્યક્રમમાં શ્રેષ્ઠ વિદ્યાર્થીઓ અને સ્ટાર ઓફ એસઆરઆઈસીટીના ભૂતપૂર્વ વિદ્યાર્થી સન્માનપૂર્વક વિતરણ સાથે સ્ટેજ ઇનોવેશન અને ક્રિએટિવિટી થીમ પર વિવિધ પ્રકારના ડાન્સ ફેસ્ટ અને મ્યુઝિક ફેસ્ટનો સમાવેશ થયો હતો મહેમાનોએ તેમના વક્તવ્ય દરમિયાન તેમના પ્રેરણાદાયી શબ્દો દ્વારા વિદ્યાર્થીઓને તેમના સર્વાંગી વિકાસ માટે પ્રોત્સાહિત કર્યા અને અભ્યાસ દરમિયાન મેળવેલા કૌશલ્ય અને ટેકનિકલ જ્ઞાનની વૃદ્ધિ પર ભાર મૂક્યો હતો यूनिवर्सिटी के कैमिकल एंजीनियरिंग विभाग और मैथमेटिक्स साइंस एंड ह्युमानिटिक्स विभाग द्वारा रेवा फेस्ट बेहजार चौबीस उत्सव नयुक्त रीते संचालन यूनिवर्सिटी ऑफ सस्टेनेबल टेक्नोलॉजी का एनुअल डे फंक्शन रेवा फेस्ट यहाँ हो रहा है काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोग्राम हो रहा है बच्चों ने काफ़ी उसमें एक्टिव पार्ट दिया है ये यूनिवर्सिटी की खास बात है कि हम काफ़ी बच्चों को स्कॉलरशिप देते हैं और हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट यहाँ हो रही है जो भी बच्चे यहाँ से पास हुए हैं वो सक्सेसफुली इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं और आप कोई भी इंडस्ट्री में जाके पूछेंगे या मिलेंगे तो हमारी जो क्वालिटी है यहाँ की अब कोई भी आईआईटी आई का स्टूडेंट होगा कि आईसीटी मुंबई का होगा उसके कंपेयर में हमारी क्वालिटी इक्ंट है या बेटर है अब मैं अभी बाहर आ रहा था तो एक स्टूडेंट मिला मेरे को भाविक माथ जो यहाँ से पास किया है स्कॉलरशिप में था यूपीएल ज्वाइन किया यूपीएल ज्वाइन करने के बाद में आईआईटी मद्रास गया है वहाँ उसने मास्टर्स किया है और अभी पीएचडी फाइनल करके तीन चार महीने में डॉक्टर हो जाएगा डॉक्टर भाविक मवंत तो यूपीएल यूनिवर्सिटी से यूपीएल यूपीएल से आईआईटी मद्रास और दिस इज़ आवर अचीवमेंट यू कि आवर स्टूडेंट्स आर शाइनिंग एवरीवेयर एंड हमें देखना है कि हमारा फोकस है कि हमारे स्टूडेंट्स केमिकल इंडस्ट्री या अराउंड इंडस्ट्री में जो ज़रूरत है उसके ऊपर काम करें डिसाइड दैट हमें रिसर्च के ऊपर फोकस है इंडस्ट्री को या टेक्नोलॉजी वाइज या भारत देश को नई टेक्नोलॉजी चाहिए उसके ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं और हमारे एक प्रोडक्ट कॉमर्शलाइज होने वाली है जो वेस्ट में से बनेगी और वो हिमाचल प्रदेश में कमर्शलाइज होने वाली है नेक्स्ट वन ईयर में टेक्नोलॉजी और पेटेंट्स और पेपर्स उसके ऊपर फोकस है कि हमारी यूनिवर्सिटी शुड बी इक्वलन टू एनी गुड यूनिवर्सिटी जिसका नाम तो उनके लोग को प्रसन्नता होती है सर हमारा दे है कि नहीं पाँच दस साल में हम अचीव करें और इसमें प्रेस के और मीडिया के फ्रेंड्स का फुल सपोर्ट है हम लोगों को कि आप हमें इतना कवर कर कवरेज देते हो और सुनते हो और सजेशंस भी देते हो और आर थैंकफुल टू एवरी वन थैंक यू